हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। आप लोग कैसे हैं? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। फिर एक न्यू ब्लॉग लाया हूँ, वाटर प्रूफिंग। ये बाथरूम का 5 फुट रिपेयर होके, ताकि दीवारों में सीलन न आए। ये बाथरूम देख रहे हैं, ये बाथरूम में 5 फुट रिपेयर होके दीवारों में, और नीचे वाटर प्रूफिंग होके, ताकि दीवारों में सीलन न जाए। सारे रिपेयर हो रहे हैं, थोड़ा बहुत रह रहे हैं जो कि हो जाएंगे। ये फर्स्ट कोटिंग है, इसके बाद फाइनल होगा तो फाइनल का वीडियो भी नेक्स्ट वीडियो में डालेंगे।